हेलो हाय नमस्कार जय जगन्नाथ मुझे जितेंद्र आपण स्वागत कर मो यूट्यूब चैनल जितेंद्र प्यारेड दुनिया रे। आज वीडियो हम पारा अनबॉक्सिंग गोटे मसाला कली पारा आनी आपण मानक देखेबी ये जो देखते आप गोटे मसाला कली अच्छी आज मुझे जोड़े आनी तो सी गोटे मरीगला तो देह खराब है गोटे अंडा पाराटा लेके आसी तो आपण देखा से पाराटा केमी अच्छे आप देखते ये हूँ हमारी नुआ पारा देखु आखिरे कौन लगी बोधे कि ना पर फर कि ये है आपको नहीं अरे ये उड़ीगला उड़ीगला सागर हली करने पाराटा देखते आपने पारा सागर हली करने आनी तो देखिए हली कर देखा कौन होती छाड़े भीतर पलि आसी कबाटा देखो कौन हो जो घटा बन आप मुझे छाड़ी ये देखते आउ थे मोर दीटा मसर कले हो गले तो देखो आपने केमी लगुच आपने मत कमेंट बताइए। एमाने पूरा डरिकी बस कि गोटे नुआ पाराटे पलि आसला घर भर को सब छानिया